अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड, ये है सुजुकी आल्टो 2012-13 मॉडल है। इसका इंजन साइन आ रहा है। ये इंजन साइन इसका तब आता है जब सुबह गाड़ी करते हैं स्टार्ट और गाड़ी मिस फायरिंग करती है और इंजन साइन इसका हो जाता है। तो चेक करते हैं इसमें क्या मसला है। वीडियो से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन क्लिक करें ताकि आपको अलग वीडियो मिलती रहे। तो सबसे पहले हम कर लेते हैं कंप्यूटर स्कैनिंग कि इंजन साइन क्यों आ जाता है इसका सुबह सुबह टाइम और गाड़ी मिस फायरिंग क्यों करती है। तो गाड़ी कोड दे रही है P0301, सिलेंडर 1 मिस फायरिंग दे रही है ये, मगर गाड़ी में इस टाइम मिसिंग नहीं है। तो गाड़ी को करते हैं बंद, फिर करता हूँ जी स्टार्ट। साइन वहीं का वहीं है, ठीक है जी। तो अब हम इसका जो फॉल्ट है वो क्लियर कर लेंगे। ये जी जो एरर था वो क्लियर हो गया, इंजन साइन ऑफ हो गया और रीड फॉल्ट कोड नो DTC, कोई इंजन साइन नहीं आ रहा है। इस फॉल्ट में आज हम काम करेंगे। ये क्या वजह है, क्यों बार बार इसका एरर सुबह ही के टाइम क्यों आता है, क्या वजह है। और ये याद रखिए कि हमारा जो मसला है वो 1 सिलेंडर का है। उसकी इग्निशन कोयल, उसका स्पार्क प्लग, उसका फ्यूल इंजेक्टर हम अच्छी तरीके से चेक करेंगे कि उसके अंदर क्या मसला है। स्पार्क प्लग खोल लिए हैं, इग्निशन कोयल से खोल लिए हैं। स्पार्क प्लग इसके A1 है, देख रहे हैं कहीं से भी एक भी शॉर्ट नज़र नहीं आ रहा। तो इग्निशन कोयल चेक कर लेते हैं इसकी। और जो इसकी वायरिंग है ये बिल्कुल सही है। ये आपके लिए बहुत ज़रूरी वीडियो है कि आपने जब ऐसा मसला आ जाए तो क्या करना है। इंजेक्टर की वायरिंग भी ठीक है। इग्निशन कोयल देख रहे हैं बिल्कुल नहीं है, इग्निशन कोयलें बिल्कुल नहीं है, एक भी शॉर्ट नहीं है। आप देख रहे हैं ना, एक भी शॉर्ट नहीं है, बिल्कुल ठीक है। और गाड़ी में इस टाइम मिसिंग भी नहीं है, सिर्फ सुबह के टाइम ये एरर आता है और उसके बाद जाता नहीं है। फिर बैटरी की वायर उतारते हैं, रिमूव करते हैं एरर को। फिर तो हम क्या करेंगे, हम 1 नंबर सिलेंडर के अंदर जो है थोड़ा ऑयल डाल लेंगे, कुछ कतरे, ठीक है जी। एक तो आपने ये करना है क्योंकि इसके हेड के जो वाल है 1 सिलेंडर के, उनके अंदर मसला है जिसकी वजह से सुबह का टाइम ये ऐसे करती है। मगर सिर्फ ये काफ़ी नहीं है। अब हम स्पार्क प्लग लगा देंगे, उनको टाइट कर देंगे और ये सिलेंडर 1 क्यों जो है वो मिसफायरिंग करता है तो कैटालिटिक कन्वर्टर भी चेक कर लेंगे इसका कि ये बंद तो नहीं है। ये देख रहे हैं कैटालिटिक कन्वर्टर इसका गंदा है। तो कैटालिटिक को साफ़ कर लेंगे और स्पार्क प्लग को अच्छी तरीके से टाइट कर लेंगे और इग्निशन कोयल जो है टाइट करने के बाद वो लगा देंगे। अब हम इसको कैटालिटिक कन्वर्टर को कैट वाश के साथ इसको क्लीन कर लेंगे। हम लोगों ने क्लीन कर लिया है, अभी मैं दिखाता हूँ आपको कि ये बिल्कुल साफ़ हो गया है। ये आप देख रहे हैं बिल्कुल क्लीन हो गया है। ये आप देख रहे हैं इसके अंदर से गंद निकला है। गाड़ी वाले कह रहे हैं कि फ्यूल फिल्टर भी चेक कर लें, तो टैंक हमने खोल लिया है और फ्यूल फिल्टर इसका पंप वगैरह निकाल लिया। देख रहे हैं आप इसके अंदर कितना कचरा है, ये भी गंदा है, मगर ये मिस फायरिंग का फॉल्ट इसके अंदर नहीं है। अब हम इसके चेक करेंगे, फ्यूल इंजेक्टर भी चेक करेंगे, उनके अंदर कोई इशू तो नहीं है। फ्यूल इंजेक्टर हमने इसे खोल लिए हैं, आप देख रहे हैं ये भी ज़रा गंदे हैं, इनको भी अच्छी तरीके से साफ़ कर लेंगे, तीनों को। तो मिस फायरिंग का फॉल्ट वो ये है कि गाड़ी वालों ने थर्ड बॉडी को क्लीन किया है कार्बन क्लीनर के साथ बगैर खोले हुए। तो कहते हैं उसके बाद ये थोड़ा मसला आया है इसके अंदर, क्योंकि जब आप बगैर खोले थर्ड बॉडी को क्लीन करेंगे, ये आप देख रहे हैं फ्यूल इंजेक्टर ये सही नहीं है, इसको सही साफ़ करेंगे, ठीक करेंगे इसको। जब आप थर्ड बॉडी को
क्लीन करेंगे बग़ैर खोले निकाले बाहर और इस तरह स्प्रे से, तो अक्सर कचरा जो है वो हेड के वाल के अंदर फंस जाता है। तो इंजेक्टर को अच्छी तरीके से साफ़ कर लेते हैं इनको, कोई चीज़ छोड़ेंगे नहीं। जब मिस फायरिंग गाड़ी का रही हो तो आपको चाहिए कि इंक्वायर चेक कर लें, ठीक है तो ठीक, स्पार्क प्लग चेक कर लें, ठीक है तो ठीक, फ्यूल इंजेक्टर चेक कर लें, ठीक है तो ठीक, मगर उनको साफ़ कर लें और फॉल्ट पे काम किया करें। तो हम लोगों ने इसकी जो है ना देखा, एक नंबर जो है सिलेंडर के अंदर में ऑयल डाला है। ऑयल डालने से क्या होता है कि जो ऑयल है हो जाता है हेड के वाल के ऊपर, जो कचरा वगैरह है वो साफ़ हो जाता है और बहुत फ़र्क पड़ता है। इसी तरह आप पेट्रोल डाल के इंजेक्टर चेक कर सकते हैं, बहुत आसान तरीका ये बेहतरीन है जी। ये देखा हमारा तरीका, ये भी एक तरीका है इंजेक्टर चेक करने का, कि दो वायर आप लें, नेगेटिव पॉजिटिव, और इंजेक्टर के दोनों पॉइंट के ऊपर लगाएं और बीच में डाल लें पेट्रोल, और जहाँ से वो पेट्रोल लेता है वहाँ एयर प्रेशर से मारें और साथ ही करंट दें उसको 12 वोल्ट का हल्का सा, पे छोड़ दें और प्रेशर से ऐसे मारेंगे तो उसके सुराखों में से गंद वगैरह निकल के वो साफ़ हो जाएगा। एक तरीकाकार ये भी है इंजेक्टर साफ़ करने का, मगर आपने ज़्यादा देर बैटरी के साथ तार लगानी नहीं है, इंजेक्टर ख़राब हो सकता है, लगा के छोड़ देनी है। इंजेक्टर भी माशाल्लाह हो गए, फ्यूल फिल्टर भी साफ़ हो गया, कैरेक्टर भी साफ़ हो गया, स्पार्क प्लग ठीक है, इसकी चेक वायर ठीक है, फ्यूल इंजेक्टर इसके ठीक है। फॉल्ट सिर्फ इसका जो था वो था मेरे ख्याल ही मुझे पक्का यकीन है हेड के जो वाल हैं उनके अंदर इसका फॉल्ट था, वहाँ कचरा आया हुआ था, जिसकी वजह से सुबह का टाइम गाड़ी हल्की मिसिंग करती थी और इंजन एरर देती थी। मगर हम लोगों ने कोई चीज़ छोड़ी नहीं है, इसकी वायरिंग चेक कर ली है, फ्यूल इंजेक्टर चेक कर ली, इंजन ऑयल चेक कर ली, सब कुछ चेक कर लिया। मैं गाड़ी वालों ने कहा कि मुझे इसका फ्यूल फिल्टर भी साफ़ कर दे, वो भी साफ़ कर दिया उनके कहने के ऊपर, और वाकई उसके अंदर कचरा था, उन्होंने अच्छा किया साफ़ करा के। माशाल्लाह सारी फिटिंग हो गई है, स्पार्क लग गए, ईशर की फिटिंग हो गई। अब इसे ऐसे करते हैं, ऑक्सीजन सेंसर की फिटिंग कर लेते हैं साफ़ करने के बाद। ऑक्सीजन सेंसर लग गया माशाल्लाह, सारा काम मुकम्मल हो गया। अब गाड़ी को कर लेते हैं स्टार्ट और चेक कर लेते हैं। गाड़ी को करते हैं स्टार्ट, काम सारा मुकम्मल हो गया, गाड़ी स्टार्ट हो गई है इस टाइम, ये आप देख रहे हैं। अब कंप्यूटर पे इसको स्कैन कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं कि कोड तो नहीं है, कोड तो नहीं है, ना ही कोई एरर आ रहा है, नो DTC, कोई फॉल्ट कोड नहीं है माशाल्लाह। सारा काम माशाल्लाह इसका मुकम्मल हो गया। मगर जो मैंने फॉल्ट बताया आपको, फॉल्ट इसके अंदर यही है, गाड़ी वालों ने हमें फ़ोन करके बताया है कि इस काम के बाद दोबारा कोई एरर नहीं आया। गाड़ी इस टाइम माशाल्लाह A1 है। माशाल्लाह गाड़ी का काम मुकम्मल हो गया। वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज़ 5 टाइम क़याम करें, दूर शिफ़ी करें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।